जुदाई का आलम कुछ ऐसा होगा, जुदाई का आलम कुछ ऐसा होगा जिसे आप सह नहीं पाओगे, दूर होकर भी मुझसे आप रह नहीं पाओगे। अंजलि जी, जुदाई का आलम कुछ ऐसा होगा जिसे आप सह नहीं पाओगे, दूर होकर भी आप मुझसे रह नहीं पाओगे। माना कि हम आपकी नज़रों से दूर हैं, माना कि हम आपकी नज़रों से दूर हैं, एक बात कहूँ आपसे, आप ही हमें हर पल हर सांसों में याद आओगे, हर सांसों में याद आओगे। अंजलि जी, ये शायरी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और शायरी की एक भी लाइन अच्छी लगी है प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू अंजलि जी, थैंक यू।